हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एस एन फार्मा। मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ न्यू कैप्सूल जिसका नाम है अल्कफ कफ जेल, जिसका हम यूज़ ड्राई कफ में करते हैं और रनी नोज़ हो रहा हो, जब नाक से ज़्यादा पानी बह रहा हो उसके कंडीशन में यूज़ करते हैं, या फिर गले में इरिटेशन हो रहा हो उस कंडीशन में हम इसका यूज़ करते हैं। इसकी कुछ प्राइस है 87 रुपीज़ और ये अल्केम कंपनी ने बनाया है इसका। इसके अंदर 15 कैप्सूल्स हैं। ये कुछ इस तरीके की दिखती है, रेड कलर की होती है। ये सब जिलेटिन कैप्सूल से बनी हुई रहती है और इसके थोड़ा बहुत साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं अगर ज़्यादा खा लिए या फिर अपने हिसाब से खाने लगते हैं। तो नौसिया हो सकती, उल्टी जैसे लग सकता है, पेट में प्रॉब्लम भी कर सकती है एंड गर्मी भी होने लगेगी। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नए वीडियो में नई कोई टैबलेट के साथ। तब तक के लिए बाय।